अब्दुल्ला, फिर से खांसी और गला खराब। मामा को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता जब आप बीमार होते हो। मामा मुझे लगता है स्कूल मिस हो जाएगा। अब्दुल्ला, टेंशन मत लो, मामा के पास है न्यूट्री कफ सिरप बाय न्यूट्रिक्स हेल्थ केयर। ये हर्बल केयर है जो बच्चों के लिए जेंटल और इफेक्टिव है। इसमें मौजूद है 3 हर्बल एक्सट्रैक्ट्स, आइवी लीफ, लिकोराइस रूट्स और ब्लैक मलबेरी, जो कम्प्लीटली सेफ टू यूज है। न्यूट्रिकफ सिरप न सिर्फ खांसी और गला दर्द को खत्म करता है बल्कि सांस लेने में भी मदद करता है। गले में खराश हो या दर्द, न्यूट्रिकफ सिरप एक कामिंग इफेक्ट देता है और ये लंग फंक्शन को भी इम्प्रूव करता है विदाउट एनी साइड इफेक्ट। अगर आप भी अपने बच्चों को और खुद को आराम देना चाहते हैं तो आज ही न्यूट्रिकफ सिरप बाय न्यूट्रिक्स हेल्थ केयर बाय करें। ऑर्डर करने के लिए इनकी वेबसाइट nutrixhealthcare.pk विजिट करें।